हेलो दोस्तों, क्या आप लोग भी मेरे तरह वीआई यूजर है? तो आप लोग को एक समस्या का सामना करना पड़ता होगा। वीआई फ्लैश ऑन या साउंड प्रॉब्लम आप लोग को आते रहता है 5 मिनट 7 मिनट पे। तो उसको कैसे बंद करना है मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा। तो उसके लिए मैं आप लोग के लिए शायद स्क्रीन रिकॉर्डिंग लगा दूंगा, आप लोग वहां से देख सकते हैं और आप लोग को बिल्कुल सही तरीका से समझ में आ जाएगा। तो यदि आप लोग वीआई यूजर है तो आप लोग को जैसे वीआई सिम इंस्टॉल करते हैं मोबाइल में, तो आप लोग को एक एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो वो एप्लीकेशन कौन सा है मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो जैसे आप लोग फोन के एप्लीकेशन में जाइएगा तो आप लोग को यहाँ से एक एप्लीकेशन मिल जाएगा वीआई मेनू करके। तो जैसे ही आप लोग उसको ओपन कीजिएगा तो आप लोग के सामने में इस टाइप का इंटरफेस आएगा और सबसे ऊपर में आप लोग को आएगा एक फ्लैश। ये यहाँ से आप लोग, मैं एरो का निशान लगा देता हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। तो इस टाइप का इंटरफेस आएगा फ्लैश। तो इसको आप लोग को ऑन कर लेना है। तो ऑन करने के बाद आप लोग को यहाँ से एक्टिवेशन आएगा सबसे ऊपर। तो यहाँ से आप लोग को एक्टिवेशन पे चलना है। तो जैसे ही आप लोग एक्टिवेशन पे चलिएगा तो यहाँ पे एक्टिव और डीएक्टिव आता है और यहाँ पे शो मैसेज आएगा। तो आप लोग को क्या करना है, आप लोग को वो जो मैसेज आता है ना उसको बंद करना है। तो यहाँ से आप लोग को सेकंड वाले पे चलना है और डीएक्टिवेट कर देना है। तो जैसे डीएक्टिवेट कीजिएगा तो यहाँ से आप लोग को पढ़ना है और यहाँ से आप लोग को बोलता है डीएक्टिवेट करना चाहते हैं तो नीचे ओके कर दीजिए। तो जैसे ही यहाँ से आप लोग ओके कर दीजिएगा तो आप लोग का वो मैसेज आना बंद हो जाएगा। और सेकंड मेथड है यहाँ से आप लोग को मैसेज वाला। तो सबसे नीचे वाले पे जाके आप मैसेज भी कर सकते हैं। तो मैसेज करने के बाद आप लोग को कुछ समय के बाद 2 घंटा के बाद आप लोग का वो मैसेज आना बंद हो जाएगा। तो यदि आप लोग को इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके मेंबर का हिस्सा बन सकते हो। तो